साउंड इफेक्ट जिसको लगाने से वीडियो और भी प्रोफेशनल लगता है। तुमने अपने फेवरेट यूट्यूबर की वीडियो में इस तरह के साउंड इफेक्ट तो देखे ही होंगे। तो आज की इस वाली वीडियो में मैं तुम लोगों को 20+ साउंड इफेक्ट दूंगा। तुम में से काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे करें। पहला तरीका, तुम मेरी वीडियो को रिकॉर्ड करके उसका साउंड निकाल सकते हो और उसे यूज़ कर सकते हो। दूसरा तरीका मैं तुम्हें यहाँ नहीं बता सकता क्योंकि वो यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है। तुम पहले तरीके को यूज़ कर सकते हो, लेकिन कोशिश करना तुम जहाँ भी रिकॉर्ड करो मेरी वीडियो को वहाँ पर बैकग्राउंड नॉइस काफ़ी ज़्यादा कम हो। तो मैं तुम्हें मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तुम्हें जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए तुम इस वीडियो से निकाल सकते हो।